लड़की ट्रेन से शलजम को रेगिस्तान में फेंक देती है। शलजम सूखी जमीन पर गिरता है। फिर रात को बारिश होती है और शलजम को थोड़ी नमी मिलती है। कुछ दिनों में छोटा सा शलजम का पौधा अग आता है। फिर तेज धूप की वजह से सूखने लगता है। तभी एक खरगोश आता है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल देता है। शलजम आहिस्ता आहिस्ता कुछ महीनों में शलजम का बड़ा पौधा बन जाता है। फिर खरगोश अपने दोस्त के साथ उसी शलजम के पौधे के करीब घर बसाने का सोचता है। तभी एक किसान आता है और पौधे को उखाड़ कर सारे शलजम ले जाता है। पौधे को टूटा देखकर दोनों खरगोश रोने लगते हैं, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।